हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को ईद मुबारक। आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन शमी कबाब बॉल्स और ये ईद स्पेशल है। चलिए शुरू करते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। ये बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत सॉफ्ट होते हैं और खाने में बहुत ही यमी लगता है ये।
आप ये रेसिपी ज़रूर घर में बनाएं और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो इसे ज़रूर लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, आप सभी को मेरे तरफ से फिर से ईद मुबारक। थैंक यू फॉर वॉचिंग।